सुबह का दूध is the best. Hey everyone, this is me Sonia. Welcome back to my YouTube channel. Good morning everyone. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे. And आज का मेरा जो प्लान है, मैंने ये कल रात अचानक से बनाया क्योंकि आज और कल स्कूल 2 दिन है, इसलिए आज ऐसे घूमने के लिए प्लान बनाने से मेरे मन में आ गया. और मैंने एक भैया को भी फ़ोन किया है क्योंकि वो भैया हमेशा जाते हैं वहाँ. एक बार वो भैया तो साइकिल में भी गए थे, इसलिए मैंने सोचा कि चलो भैया को एक बार पूछ लेती हूँ क्योंकि वो भी कहीं घूमने गए थे. मैंने सोचा कि आए है नहीं, ऐसे मेरे मन में आ गया तो चलो मैंने फ़ोन कर दिया और भैया ने बताया कि हाँ बोलो चलो. सो आज मेरा प्लान बन गया है एंड आई एम गोइंग टुडे. सो उससे पहले मैं ब्रश कर लेती हूँ, फेस वॉश कर लेती हूँ एंड आई डू सम एक्सरसाइज. उसके बाद आई मेक ब्रेकफास्ट एंड आई गेट रेडी. So without any further ado, let's get into the video, guys. मुझे क्यों लग रहा है कि मैं ओवर ड्रेस्ड हो रही हूँ आज. चलो वही पुराना जूता एंड वही भी पैंट नया है एंड देन चलो आई एम रेडी. हेलमेट ले लीजिए. My safeguard. हम पहुंच चुके हैं ऑलमोस्ट एंड इट टुक अस ऑलमोस्ट एन आवर. सो मेरा जो वीडियो का वॉइस ओवर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा शोर हो रहा है, रास्ता बन रहा है एंड हियर वी आर. आप यहाँ से टिकट वगैरह ले सकते हैं. एक्चुअली भैया बता रहे थे कि मेन एंट्रेंस दूसरा है, थोड़ा आगे जाना है, थोड़ा आगे से है, बट हम यहीं से एंट्री ले रहे हैं एंड हियर इज़ अ स्मॉल टिकट काउंटर. हम यहाँ से टिकट वगैरह लेंगे एंड वी विल गो. कॉलर हमारे भैया जी भैया जी हम यहाँ में टिकट वगैरह लेंगे, सुबह जाएंगे. ज़्यादा नहीं है टिकट, ओनली पर पर्सन 20 रुपीज़. अगर आप दूर से आए तो आपका थोड़ा ज़्यादा लेंगे. ठीक है. जो हम लोग अभी अंदर जा रहे हैं.
जाएंगे हम लोग। तो दोस्तों अभी फाइनली हम लोग आ चुके हैं और ये हमारा जो आज हम खाने वाले मजा। उसके बाद ये हमें चिप्स कुरकुरे। दिस इज माई फर्स्ट टाइम एंड देखो कोई नहा भी रहा है। ये कहाँबाट आउँछ होला पानी? मेघालय कोही बेला आई डोन्ट नो। भेरी ह्याप्पी। No food items or beverage allowed beyond this point. Penalty 500. Oh my goodness. Do visit guys here. Wow. बोटिङ गर्दै गाइस मुझे पता ही नहीं था इतना सुंदर है। मैंने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि गाइस इतना सुंदर, इतना ओ माय गॉड ब्रेथ टेकिंग है गाइस। कहाँ बताए? और यहाँ एक मंदिर भी है, आप यहाँ दर्शन भी कर सकते हैं इफ़ यू वांट टू। ये मेन गेट है लेकिन हम यहाँ से नहीं आए थे। Oh my God! हम अभी पहुँच गए एंड आई डिडंट एक्सपेक्ट इतनी खूबसूरत व्यू है और यू कैन हियर द साउंड। ओ माय गॉड इतनी ज़ोर से पानी की आवाज़। और मैंने सिर्फ वीडियो में या फ़ोटो में देखा था और मुझे नहीं लगा था कि इतना खूबसूरत है। लाइक so spectacular view. Do visit once guys. मैं यहीं की हूँ लेकिन फर्स्ट टाइम है यहाँ पे एंड अभी मुझे लग रहा है कि मैं पहले क्यों नहीं आई, इतनी खूबसूरत है। You can see.
चलो अभी डू नॉट क्रॉस बोला है यहाँ पे। मत जाओ बोल रहा है ये। हाय अंजलि, जाने था इधर जाने दीजिए ना ताने। एक्चुअली वहाँ पे बहुत अच्छा है लेकिन दे आर नॉट अलाउड नहीं है। सो बहुत ही बड़ा बड़ा पत्थर है यहाँ पे, यू कैन सी। सो अभी इतने बड़े बड़े पत्थरों के बीचों बीच एक बहुत ही अच्छा लोकेशन है जहाँ हमें अलाउ नहीं है जाने को, बट सॉरी क्या करें, इतनी दूर आ गए हैं और जो सबसे अच्छा लोकेशन है वहीं ना जा पाए तो क्या ही होता है। ठीक है ठीक है ठीक है, हाँ ठीक है भैया। Oh my God, you can hear the sound. Woo! इतनी तेज, इतनी डेंजर, इसलिए यहाँ पे अलाउ नहीं है हमें गाइस। आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, बहुत अच्छी बना दिए। और अगर आप डांस करना चाहते हैं तो सोनिया उस तरफ है कोका, उस तरफ, और इस तरफ को बोलते हैं पानीमुर। पहले मैं उस तरफ गई थी, उस तरफ आए थे हम लोग ने, वहाँ पे पिकनिक मनाया था 1 जनवरी को उस साइड, और इस साइड में कभी नहीं आई हूँ। तो गाइस अभी हम लोग थक चुके हैं और अभी हम लोग जाएंगे छुट्टी करने में, बोटिंग करने के लिए। तो इस वीडियो को बिना स्किप कर देखते रहिए, और अगर आपको अच्छा लगे तो आप सोनिया सुब्बा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू। हाँ हाँ चलो जाएंगे। पर पर्सन कितना है? छोटा बच्चा ले लो। So there is the boat. हम अभी बोटिंग करेंगे। ज़्यादा बोलने की आदत नहीं है। ये हमारा अंजना बहन अभी तैयारी करते हुए, और उधर हमारा सपन अंकल, और इधर सोनिया सुब्बा यूट्यूबर, ड्रेस वगैरह लगा चुके। और ये हमारा मेन गार्जियन अंकल बुढ़ा। भरा इतना होता है, इतना टाइम लगा बोला
मलाई के बोल्नै छैन, शब्दै छैन मेरो। तो दोस्तों अभी हम लोग फाइनली नाव पे उठ चुके हैं और ये नज़ारा देख सकते हैं आप यहाँ का। ये पूरा केरासिन जैसा पानी है। अगर आप एक बोतल में पानी और एक बोतल में केरासिन लगाएंगे तो आपको पहचान भी नहीं पाएंगे वो पानी ही केरासिन है। और इधर हमारा छोटा बहन अंजना सुब्बा और इधर सोनिया यूट्यूबर। इसके करीब 1 लाख सब्सक्राइबर होने वाला है। तो अगर ये वीडियो लगाने से 1 लाख सब्सक्राइबर हो जाएगा तो आप लोग प्लीज़ सोनिया सुब्बा का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और क्या बोलूँ, मुँह में जब बातें नहीं है। वाह, तपाईँको मुख लागिजाओस्। ढुङ्गा ना बालुवा? ढुङ्गा हो। ओ यहाँ पत्थर है कि होइन नि? म्याजिक म्याजिक। एंड ये साइड है पोका पोका। बोर्डिंग हो गया खत्म। आज मैंने बहुत दिनों के बाद पूरी खाया था और अभी मैं ये सब भी खाने वाली हूँ क्योंकि यू नो व्हाई आई वाज ऑन डाइट और अभी मेरा चीट डे है आज, सो आई एंजॉय। सो अभी आफ्टर 2 आवर्स हम यहाँ स्पेंड करने के बाद हम वापस घर जा रहे हैं। So thank you so much for watching till the end of this video. I'm very grateful with you all, and don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. Bye guys, see you in my next video. Bye bye.